हेलो फ्रेंड्स, हम सब मिलकर कोरोना वायरस या कोविड-19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें कुछ बचाव करने होंगे, जैसे खांसते या छींकते समय अपने मुंह को रुमाल या टिश्यू से ढकें और इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को एक ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। आप अपनी नाक, आँख और मुंह को हाथ से ना छुएं। अपने हाथों को बार-बार साबुन और पानी से 20 सेकंड के लिए धोएं तथा भीड़-भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। इस तरह से हम कोरोना वायरस को फैलने से रोक सकते हैं। धन्यवाद।